ठेलाणी में ना बुढ़ दे कौन कथा है बुढ़ कते नहीं कितने दिन देबो बोलो चालू दिन देख रहा है और से कथा हाँ तू इधर पर तू आने इधर पर इधर बता तो मेरा पर हमें चट्टे के करियो ग्राइंडर करियो तार बड़े उड़ाई जाने के को दे दूंगी इसको जो पड़िया पूरी तरह कितने हुए 10 किलो बाबा निकल गए 10 किलो के करेंगे ऐसे दोनों वहां लेके हो गया आगे ना ये काट के खाएगा खाइला जो वाला को से तब तो कहू जाइनु भैया ये कहीं काट दिया लगे सत्ता लगा वाला मिछा गोटा ज्यादा पैसा चाहिए किसी को तो कम शिव को दे चौनी को या चौनी को है बेरा वाले कहले हम तो बेरा लो दारी दूसरा बेरा तो बोले कौन सा था वो आगे तेरा बतला तुमने ना अंदर तेरा कोई नहीं उसमें ये बतला अंदर तेरा कोई नहीं अंदर तेरा चपल द्वार रख ले बताओ ठीक है काले से ना धड़ी अछि मैं चालू वाले से गोपाल जी गाड़ी के ढोर पड़े वो तो मुंह मारा तो चालू चल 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 चलो देखा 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 तीन चक्कर चल देखो ये पे गाड़ी लिखो ना गाड़ी लिखो ना गाड़ी हिसाब से ठीक लिखो बी पे लिखो तो रखा लिखो तो ठीक है तो लगा रोड तो उसी हुआ रोड बदली भाई बाहर ओडा को ना नहीं कोन देखछ ना ओडा चले ओडा ये वीडियो बेटी तेरा कौन नहीं जाती है अरे पूरा तो हेते की करते लो तेरा जाता तो नहीं क्या दोनों क्या करते गोटे दियो दीटा के हम दीटा ही दूं
मटर पड़ेगा मटर कितना दियो itu belum ada tempat-tempat yang keren juga तू तो बाहर जरा घर पड़े ना तो नहीं जो सारा काम सेकंड में ना भूरी है वो वाला कौन करता होगा ना मोबाइल करता होगा ना तो कते से नहीं पड़ेगा और क्या करिए एक देबो आज ये घर पूछ देबो ये सर देबो चलो भाई ଆପଣ ଆସି ଘଣ୍ଟା କରିଦେବି ବାଥରୁମ୍ ସଫା କରିଦେବି ରୋଷେଇ କରିଦେବି ତୁ ବା ତୁ କ'ଣ କରିଦେବି ଆମର ବାଥରୁମ୍ ସଫା କରିଦେବି ଆମର ପାଇଛି ସଫା ଆମର କ'ଣ କରୁଛୁ ତୁ ତ ଜାଣି କଥା କହି ପକାଉଛୁ ନାଇଁ ତୁ ସବୁ ଜାଣି ପକାଉଛୁ ବାପା ଆଉ ତମେ ଆଞ୍ଚଳି କାହିଁ ଗଜା ତୁ କ'ଣ ଜାଣି ପାରୁନୁ ସିଏ ଆଣିଛି ତମେ ବୁଢ଼ା ହେଲେ ମୁଁ ବୁଢ଼ା ହେଲେନି ନା